इस रिले को हमें रनिंग और स्टार्टिंग निकालना है। सबसे पहले मीटर को क्वांटिटी पे सेट करें। उसके बाद इसमें यह देखें कि रनिंग कौन सी है और स्टार्टिंग कौन सी है। पिन को इसमें लगाएंगे और बारी बारी से चेक करेंगे। हमारा ये रनिंग है। साउंड आया, रनिंग ये हो गई। और दूसरा ये चेक कर लेंगे तो हमारी रनिंग की जो हो गई ये रनिंग है। इसको इस पे रखेंगे एक पिन और एक पिन बीच वाले पे लगा देंगे। उसके बाद ये दोनों स्टार्टिंग के हो गए। अब पीवीसी है स्टार्टिंग ये न्यूट्रल।